पिता को, पापा को इंग्लिश में क्या कहते हैं? पापा को हाँ, फादर, वेरी गुड। मम्मी को क्या कहते हैं? मदर, अरे वाह। चाचा को? चादर, चादर नहीं कहते हैं, अंकल कहते हैं। अच्छा अच्छा, अंकल अंकल। हाँ, और चाचा की वाइफ को? एंटीना, एंटीना नहीं, आंटी। अच्छा अच्छा, सॉरी सॉरी, आंटी। हाँ, और आंटी के बच्चे को हम लोग क्या कहते हैं? एंटी वायरस।